दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं, पहले के समय में लोग यह मानते थे कि अगर किसी व्यक्ति को कोई बीमारी हुई है तो वह उसके किसी बुरे काम का नतीजा है। पर क्या आप यह जानते हैं कि इस बात को किसने झुठलाई थी? अगर आप इस क्वेश्चन का आंसर जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें। मैं दिव्या मेहता आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल पैथो ट्यूटोरियल में। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है स्टरलाइजेशन एंड डिसइंफेक्शन, जिसमें हम इन सभी टॉपिक्स के बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट, व्हाई वी नीड स्टरलाइजेशन। सेकंड, डेफिनेशन ऑफ स्टरलाइजेशन। थर्ड, डिफरेंस बिटवीन स्टरलाइजेशन एंड डिसइंफेक्शन। फोर्थ, हिस्ट्री ऑफ स्टरलाइजेशन। फिफ्थ, मेथड्स ऑफ स्टरलाइजेशन। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। Why we need sterilization? Microorganisms capable of causing infections are constantly present in the external environment and on the human body. हमारे external environment में और human body पर काफी सारे microorganisms present होते हैं. Microorganisms are responsible for contamination and infection. यह माइक्रोऑर्गेनिज्म्स ह्यूमन बॉडी में इन्फेक्शन और कंटेमिनेशन कॉज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। द एम ऑफ स्टरलाइजेशन इज टू रिमूव और डिस्ट्रॉय देम फ्रॉम मटेरियल्स और फ्रॉम सरफेस। इन्हीं इन्फेक्शन से बचने के लिए हम स्टरलाइजेशन की प्रोसेस के जरिए इन माइक्रोऑर्गेनिज्म्स को कोई भी मटेरियल या कोई भी सरफेस से रिमूव और डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। डेफिनेशंस related to sterilization and disinfection. Sterilization, it is a process by which an article, surface or medium is made free of all microorganisms either in vegetative form or spore form. Sterilization एक ऐसी process है जिसके जरिए हम कोई भी surface और medium को पूरी तरह microorganisms free बना सकते हैं, चाहे वह microorganisms vegetative form में हो या spores form में। Disinfection, destruction of all pathogens or organisms capable of producing infection but not necessarily spores. All organisms may not be killed but the number is reduced to a level that is no longer harmful to health. Disinfection ki process mein hum sirf un microorganisms ko surface se remove kar pate hain jo ki vegetative form mein ho. Ye process ke zariye hum सरफेस पर मौजूद स्पोर्स को रिमूव नहीं कर सकते। जो केमिकल्स इस प्रोसेस में यूज होते हैं उन्हें डिसइंफेक्टेंट कहते हैं। इस प्रोसेस में सरफेस पर प्रेजेंट सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स डिस्ट्रॉय नहीं हो पाते, पर उनकी संख्या इस हद तक कम हो जाती है कि वह अब ह्यूमन बॉडी के लिए हार्मफुल नहीं होते। एंटीसेप्टिक्स, केमिकल डिसइंफेक्टेंट विच कैन सेफली अप्लाइड टू लिविंग टिश्यूज and are used to prevent infection by inhibiting the growth of microorganisms. Antiseptics, ये वे chemicals होते हैं जो हम living tissues पर या हमारे घाव पर लगाते हैं, जो कि microorganisms की growth को रोक कर हमें infection से बचाता है। Asepsis, technique by which the occurrence of infection into an uninfected tissue is prevented. एसेप्सिस यह वे टेक्निक है जिसके जरिए हम इन्फेक्शन को फैलने से रोकते हैं। डिफरेंस बिटवीन स्टरलाइजेशन एंड डिसइंफेक्शन। इन स्टरलाइजेशन देयर इज टोटल डिस्ट्रक्शन ऑफ ऑल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एंड देयर स्पोर्स, यूजुअली थ्रू द यूज ऑफ ड्रास्टिक मेथड्स। स्टरलाइजेशन के प्रोसेस में हर तरह के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और उनके स्पोर्स का डिस्ट्रक्शन हो जाता है, वाइल इन डिसइंफेक्शन there is cleaning of something using chemicals that kill bacteria and other very small living things that cause disease. Disinfection ki process mein hum chemicals ka use karke bacteria aur other small living things ko destroy karte hain jo hame disease cause kar sakte hain. In the process of sterilization we use more robust methods such as high heat or chemicals. While in disinfection, we use moderately effective methods. In sterilization, we use chemicals, heat, high pressure,
filtration and radiation, while in disinfection we use detergents, hydrogen peroxide, alcohols, bleach, halogens like chlorine, phenolic disinfectants, heavy metals, heating and pasteurization. Sterilization is the method that gives extreme cleanliness, while disinfection is the method that gives an adequate cleanliness. By the process of sterilization, we can destroy both living organisms and their resistant structures, while by the process of disinfection, we can destroy only the living organisms. The process of sterilization used in the decontamination of food, medicines, and surgical instruments, while the process of disinfection mostly used to decontaminate surfaces and air. दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, और आपको ये वीडियो कितनी इन्फॉर्मेटिव लगी ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे न्यू वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। दोस्तों, अगर आपको BMLT, DMLT, MLT, पैरामेडिकल कोर्सेज या इस वीडियो से रिलेटेड नोट्स चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर हमारे वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। History of sterilization. Hippocrates, also known as father of healing, was the first to separate medicine from philosophy and disprove the idea that disease was a punishment for sin. He also advocated irrigation of wounds with wine or boiled water, foreshadowing asepsis. Hippocrates, जिन्हें father of healing भी कहा जाता है, पुराने समय में लोगों का यह सोचना था कि बीमारी उनके किसी बुरे काम का नतीजा है, पर हिपोक्रेट्स ने वाइन और बॉइल्ड वाटर का यूज करके घाव को ठीक कर लोगों की इस बात को गलत साबित किया। इग्नेस सेमेलविस, एन हंगेरियन ऑब्स्टेट्रिशियन, एडवोकेटेड इन 1847 द वैल्यू ऑफ हैंड वॉशिंग एंड फिंगरनेल स्क्रबिंग। इन 1862 फ्रेंच केमिस्ट एंड माइक्रोबायोलॉजिस्ट लुइस पाश्चर पब्लिशेस हिज फाइंडिंग ऑन हाउ जर्म्स कॉज डिसीजेस, व्हिच he later uses to develop pasteurization process. In 1862, French chemist और microbiologist Louis Pasteur ने पूरे विश्व को ये बताया कि कोई जर्म किस प्रकार disease cause करता है। बाद में इन्होंने इसी खोज के जरिए pasteurization की process भी develop की। Joseph Lister, an English physician, reduced the mortality rate of his patients in 1867 by using a carbolic solution spray as he operated. He then used it in the wounds. 1867 में जोसेफ लिस्टर ने, जो कि एक इंग्लिश फिजिशियन थे, ऑपरेशन होने के बाद उनके पेशेंट्स के वुंड्स पर कार्बोलिक सॉल्यूशन का इस्तेमाल करके पेशेंट्स की मोर्टिलिटी रेट को रिड्यूस किया। चार्ल्स चैम्बरलैन, लुइस पाश्चर्स प्यूपिल एंड कोलैबोरेटर, डेवलप्ड द फर्स्ट प्रेशर स्टीम स्टरलाइजर और ऑटोक्लेव इन 1876। चार्ल्स चैम्बरलैन ने ऑटोक्लेव का इन्वेंशन किया इन 1876। इन द प्रोसेस ऑफ स्टरलाइजेशन देयर आर मेनली टू मेथड्स। फर्स्ट इज फिजिकल मेथड, सेकेंड इज केमिकल मेथड। फिजिकल मेथड हैज फर्दर टेक्निक्स लाइक सनलाइट, drying, heat, filtration, radiation, while chemical method has disinfectant like alcohols, aldehydes, phenols, halogens, oxidizing agents, salts, surface active agents, dyes and vapor phase disinfectants. दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम फिजिकल मेथड्स के बारे में डिटेल में जानेंगे। दोस्तों, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमें सोशल मीडिया पर फॉलो करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर ज़रूर क्लिक करें। हम वहाँ भी आपके प्रश्नों के उत्तर देते हैं। स्टे होम, स्टे सेफ गाइस, प्लीज़ अवॉइड सिंगल यूज ऑफ प्लास्टिक।